बाइक का टाइमिंग चेन कैसे डालें, चलिए देखते हैं। ध्यान समझिएगा दोस्तों, टाइमिंग चेन डालना तो बहुत सरल है, लेकिन ट्रैफिक मिलाना बहुत कठिन है। इसको लगाने के बाद ट्रैफिक मिलाते हैं। वीडियो मिस मत करना। जो यही ट्रैफिक है, इसी के सीधे पे रहना चाहिए। नट को टाइट कर लेते हैं अच्छे से। वीडियो और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा हरदम। देखिए यही ट्रैफिक है, सीधे पे रहना चाहिए नेट पे। अच्छे से टाइट कर ले नट। इसको अच्छे से ठोक ले, सुलेशन लगा लें ताकि ये अच्छे से चपक जाए। इतना अच्छा कोई बताएगा नहीं आप सबको पूरा डिटेल में। अब इसको ठोक देंगे तो बैठ गया जाएगा। इसको अगर ठोक कर बैठाएंगे तो अच्छा बैठेगा। ध्यान से देखना दोस्तों, वीडियो पूरा देखेंगे तभी समझ में आएगा। भागना मत, पूरा देख के जाना तभी समझ में आएगा। जो चीज़ ना समझ में आए तो कमेंट में कर दीजिएगा, मैं उसका वीडियो डिटेल में बना दूंगा।
कि बैठ गया। आप सब इस नट को अच्छे से टाइट करिएगा। पूरा डिटेल में बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। वहाँ स्प्रिंग ध्यान से डालना। अब इसको बांध पैक कर देते हैं। नट लगाकर अच्छे से पूरी तरीके से टाइट कर देते हैं नट को। आप सब पूरा अच्छे से टाइट करिएगा। इसको चोक लगा दीजिए।